जब तूफान आती है तब सभी पक्षी छुप जाते हैं, लेकिन एक ऐसा भी पक्षी है जो तूफान के ऊपर उड़ता है और वो है ईगल। ईगल कभी छोटी सोच के साथ नहीं उड़ता, वो हमेशा ऊंचाई को अपना लक्ष्य बनाता है। जब बादल आते हैं, हवाएं तेज होती है, तब बाकी पक्षी डर जाते हैं, लेकिन ईगल वही हवाओं का इस्तेमाल करके और ऊपर उड़ जाते हैं। जिंदगी में भी मुश्किल आएंगे, लोग रोकेंगे और सफलताएं मिलेगी, लेकिन याद रखना, सफल इंसान वो नहीं जिसे कभी मुश्किलें मिले ही नहीं, बल्कि वो है जिसने मुश्किलों को अपनी ताकत बना लिया। इसलिए अपनी सोच ईगल जैसी रखो, क्योंकि ऊंची उड़ान बड़े सपने देखने वाले ही भरते हैं।